काली मिर्च बहुत फायदेमंद है, भोजन में स्वाद बढ़ाती है, साथ ही कई बीमारियों को जड़ से मिटाने में मददगार साबित होती है। काली मिर्च में कैल्शियम, फास्फोरस और आयरन जैसे महत्वपूर्ण तत्व मौजूद होते हैं जो हमारे शरीर के लिए अहम पोषक तत्व हैं। यह दवा के असर को भी बढ़ाने में भी काम आती है। पाचन तंत्र के लिए नींबू पानी के साथ काला नमक, अजवाइन और काली मिर्च मिलाकर सेवन करने से पाचन तंत्र काफी मजबूत होता है। काली मिर्च और घी को मिलाकर खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। काली मिर्च के सेवन करने से खांसी से छुटकारा मिलता है। हमारे इस चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना न भूलें।